बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद रखता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंदा नजीज नादर हुसैन नादर ब्रोच कोट फॉर्म डेरा गादी खान से। बेसिकल इस वक्त मैं आप दोस्तों को अल्हम्दुलिल्लाह एक नहीं बल्कि 2 लाट दिखाने जा रहा हूँ और बहुत लंबे लंबे लाट होंगे। इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा हमारी वीडियो देखने में, हमारे जानवर देखने में और इनकी प्राइस सुनने में। वैसे तौर पे भी आप दोस्तों को पता है नादर बोझ फार्म की तरफ से हर रोज आपको ऑफर मिलती है। रेट आपकी सोच से कम होता है, जानवर आपकी सोच से अच्छे और बालातर होते हैं नादर बोझ फार्म की तरफ से। तो मेरे दोस्तों वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, मेरे साथ जोड़ के रहे नादर बोझ फार्म। न पहले आपको मायूस किया ना आप करेंगे। ये टोटली कितने पीस है दांतों में, ये बकरियां गैस की है, प्रेगनेंट कितने मंथ की है, ये पूरी मालूमात आप दोस्तों को इसी वीडियो में मिलेगी। तो आपसे गुजारिश है बार बार के वीडियो को मुकम्मल देखिएगा इंशाल्लाह, तो आपको मजा आएगा। नंबर 1 पे ये लाट आपको मक्की चीनी ब्रीड दिखा रहा हूँ खट्टा कलर में। इसमें 3 कलर होते हैं, एक ब्लैक, एक खट्टा और एक लाल। ये सारी की सारी ये आपके सामने अल्हम्दुलिल्लाह खट्टा कलर में VIP बकरियां हैं। ये टोटली 61 पीस है, जिसमें 1 अदद ब्रीडर है और 60 अदद जो है वो फीमेल है। 60 अदद जो बकरी अल्हम्दुलिल्लाह वो दांत में सारी की सारी 4 दांत में, एक एक के दांत और एक एक बकरी पांव से लेकर सार की चोटी तक आप दोस्तों को इसी वीडियो में दिखाई जाएगी। वीडियो लाइक शेयर फॉलो करते जाए, चैनल नादर बोझ फार्म को सब्सक्राइब करें। वीडियो आप देख के अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें ताकि आपके दोस्त आप अच्छे फार्म का इंतखाब कर सके। तो मेरे दोस्तों ये 61 पीस अल्हम्दुलिल्लाह ब्रीडर भी दांतों में 4 है, बकरियां सारी की सारी 4 दांत में। ज्यादा तादाद में बकरियां इसमें दूसरा सुआ में है और अलबत्ता कुछ पीस है 5 से 7 बकरियां जो पहला सुआ में है। प्रेग्नेंट 3 माह, 3.5 माह और 4 माह की गब्बन तैयार बकरियां हैं। मैं आपको इंशाल्लाह यक्के बादीगर करके एक पीस दिखाऊंगा तो इंशाल्लाह आपको मजा आएगा। अगर लाइव में वजन की बात की जाए तो जो मैं आपको ये जानवर दिखा रहा हूँ 70, 80, 100, 120 केजी इनका लाइव में वजन है। और बकरा जो अल्हम्दुलिल्लाह ये 120-22 केजी का है और हाइट लेंथ झालर फेस आपके सामने ओरिजिनल ब्रीड है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने ऐसी नायाब नस्लों से पाकिस्तान को नवाजा है कि आप पूरी दुनिया सर्च करके देख सकते हैं। मेरे दोस्तों ये जो अल्हम्दुलिल्लाह ब्रीड पाकिस्तान में पाई और पाली जाती है, ऐसी नायाब नस्लें अल्हम्दुलिल्लाह ये सिर्फ पाकिस्तान में पाई और पाली जाती है। आप अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे नस्ली सस्ते जानवर खरीदारी करना चाहते हो, क्वालिटी वाले और गारंटी शुदा चीज़ें खरीदारी करना चाहते हो तो आप नादर बोझ फार्म का विजिट करें। लोकेशन सीधी सी आप गूगल मैप भी सर्च कर देते हैं। वैसे मैं आप दोस्तों को अपनी ज़बान समझा देता हूँ। मेरे फार्म पे आने के लिए मेरे फार्म की लोकेशन डेरा गादी खान न्यू डिफेंस व्यू नादर बोझ फार्म बलोच चौक पर मेरा फार्म है। ये फार्म हर नस्ल से आरास्ता है, रेज के हलाल में से, चाहे गोट चाहिए, शीप चाहिए, मेल चाहिए, फीमेल चाहिए, इंशाल्लाह आपको आपकी सोच से अच्छे जानवर मिलेंगे और प्राइसें आपकी सोच से कम होगी। मेरे दोस्तों ये पाकिस्तान का वहद गोट फार्म है जो हर नस्ल से आरास्ता है, रेज के हलाल में से। आपको यहाँ पे गोट्स मिलेगी, आपको यहाँ पे शीप्स मिलेगी और मेल मिलेंगे, फीमेल मिलेगी और इंतहाई मुनासिब से दामों में आपको जानवर मिलेंगे। ज़रूर आप विजिट करें इंशाल्लाह। आपको यहाँ पे जानवर खरीदारी करने में भी मज़ा आएगा और क्वालिटी चेक करने में भी मज़ा आएगा और प्राइस सुनने में भी आपको मज़ा आएगा। और यहाँ पे हर नस्ल आपको मिलेगी और हर तरह की सहूलत मैसर होगी। पहली ये सहूलत है कि आपको हर कैटेगरी का जानवर मिलेगा रेज के हलाल में से। आपको प्रेग्नेंट मिलेंगी, आपको पट्ठे मिलेंगी, आपको बकरे मिलेंगे, आपको टैडी मिलेगी, आपको गुलाबी वाइट राजनपुरी मिलेगी, आपको अबलग बीतल शेरा प्रिंट अल्हम्दुलिल्लाह फौजी कलर मिलेंगी, आपको अमृतसरी बीतल मिलेगी, आपको तो मेरे प्यारे दोस्तों मेरे फार्म पे अल्हम्दुलिल्लाह दूसरी ये बात है कि आपको पाकिस्तान जितने छोटे बड़े शहर है, हर शहर की हर तरह की आपको लोडर गाड़ी वगैरह मिलेगी। हर क्वालिटी के अल्हम्दुलिल्लाह आपको बकरी और मुंदरी शीप्स और अल्हम्दुलिल्लाह हर तरह का आपको मेल मिलेगा कुर्बानी 2023 के लिए। आपको मक्की चीनी बकरे चाहिए, आपको शेरा प्रिंट अबलग होटल पीतल बकरे चाहिए, आपको गुलाबी वाइट राजनपुरी बकरे चाहिए तो आप डायरेक्ट नादर बोझ फार्म का खुद विजिट करें इंशाल्लाह।
तो मेरे दोस्तों, आपको कुर्बानी 2023 के लिए मुंदरे चाहिए। इंशाल्लाह आपको आपकी इंशाल्लाह सोच से अच्छे जानवर मिलेंगे। ये प्रेग्नेंट बकरियां सारी अल्हम्दुलिल्लाह ऐब नुकोस से पाक है। मेरे फार्म पे ये है कि आपको गारंटी शुदा चीज़ें मिलेंगी और ऐब नुकोस से पाक जानवर मिलेंगे। अगर मसलन आप किसी और फार्म पे या मंडी पे जाओगे तो आपको 1-2 नस्ल के जानवर मिलेंगे। मंडी पे आप जाओगे तो आपको गारंटी शुदा चीज़ नहीं मिलेगी। किसी और फार्म पे जाओगे तो यानी कि आपको एक कैटेगरी का जानवर मिलेगा, यानी एक नस्ल मिलेगी। या आपको गुलाबी मिलेगी, या आपको मक्खी चीनी मिलेगी, या आपको ऐसे किस्म की एक नस्ल का जानवर मिलेगा। ये पाकिस्तान का बेहद गोड फार्म है जो अल्हम्दुलिल्लाह 2000-2500 जानवर यहाँ पे आटा टाइम मौजूद होता है। 2200-2500 जानवर, जिसमें यानी कि मेल भी होते हैं, फीमेल भी होती है। अल्हम्दुलिल्लाह न्यू फार्म के लिए जानवर चाहिए, कुर्बानी 2023 के लिए चाहिए, सेल 25 के लिए चाहिए, तो इंशाल्लाह इन 2 नंबर पर रब्ता करके तो नादर भोजपुर फार्म का विजिट करें। एक आप दोस्तों को खुशखबरी देता चलूँ मेरे दोस्तों, कार्गो सर्विस पूरे पाकिस्तान में मौजूद है। ये जो दोस्त पूरा लाड़ खरीदारी करेगा तो अल्हम्दुलिल्लाह आप घर बैठे भी सिर्फ आप ऑर्डर करें, इस 2 नंबर पर रब्ता करें। इंशाल्लाह आप पाकिस्तान में रियायत पजीर हैं या पाकिस्तान से समंदर पार रियायत पजीर हैं, अरब ममालिक या यूरोप कंट्रियों में, आप जहाँ भी बैठे हुए अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के किसी कोने में भी आप दोस्तों को ये जानवर चाहिए, इंशाल्लाह आप ऑनलाइन खरीदारी कर सकते हैं। ऑनलाइन चीज़ वो मिलेगी जो आपको दिखाई जा रही है। मेरे फार्म पे ना कोई जारू मेरा दबदल होगा, ना किसी किस्म की चेंजिंग होगी। ये नादर भोज गोड फार्म हर ऐब नुको से पाक है। ये जिम्मेदारा गोड फार्म है। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे हर आने वाले मुअज़्ज़ज़ कस्टमर, मुअज़्ज़ज़ दोस्त को और इंशाल्लाह हर फैन को इज्जत मिलती है और रेस्पॉन्स मिलता है और हर तरह की सहूलत मुयस्सर होती है। तो मेरे दोस्तों, जो दोस्त ये पूरा लाट खरीदारी करेगा उसमें ये एक अदद ब्रीडर इस लाट में शामिल है। वैसे तो इस लाट में अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास ब्रीडर तो और भी खड़े हुए हैं। ये दांतों में 4 दांत है जो इस लाट में मैं आपको दे रहा हूँ, ये एक ब्रीडर और इसके पीछे जो है वो 60 अदद फीमेल है। तो इनकी प्राइस है इंतहाई मुनासिब। आप प्राइस सुने इंशाल्लाह आपको मजा आएगा मेरे दोस्तों। ये आप पहला लाट देख रहे हैं, तो इसके बाद मैं आपको दूसरा लाट दिखाना है। और अल्हम्दुलिल्लाह इसी ब्रीड की पट्टे टाइप बकरियां जिनकी उम्र और वेट, वजन, एज, उम्र, ये पूरी मालूमात आप तक शेयर की जाएगी इंशाल्लाह। वो लाट देखने में भी आपको मजा आएगा। तो मेरे दोस्तों, चला फिरा के हम आपको दिखा रहे हैं। मैं ओरिजिनल कैमरे से दिखाता हूँ, ओरिजिनल चीज़ दिखाता हूँ। जो चीज़ आप वीडियो में देख रहे हैं इंशाल्लाह जब आगे लाइव देखोगे इससे बेहतर पाओगे। जैसे कि आप दोस्तों को पता है नादर भोज गोड फार्म पे अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से पूरे पाकिस्तान से दोस्त आते हैं। आप भी है अल्हम्दुलिल्लाह और इस सस्ते फार्म से फ़ायदा उठाएं मेरे दोस्तों। मेरे फार्म पे इंशाल्लाह मुझसे कुछ हासिल करें, मेरी वीडियो देखिए तो कुछ मुझसे हासिल करें, इंशाल्लाह कुछ आपको मालूमात मिले मेरे दोस्तों। तो मेरे दोस्तों, ये जो दोस्त ये पूरा लाट खरीदारी करेगा 60 अदद बकरी, सारा मक्खी चीना खट्टा कलर में माशाल्लाह, प्रेग्नेंट 3 माह, 3.5 माह, 4 माह की गब्बन तैयार बकरियां। और ये ब्रीडर भी आपके सामने खड़ा हुआ है, 2.5 लाख वाला ब्रीडर। इस ब्रीडर की जो डिमांड है वो सिर्फ जो दोस्त ये पूरा लाट खरीदारी करेगा इसके बकरियों के साथ, तो अल्हम्दुलिल्लाह बमा ब्रीडर जो दोस्त ये पूरा सेट खरीदारी करेगा तो उसके लिए डिमांड है सिर्फ 32,000। जैसे कि एक कहते हैं कि धुआंधार ऑफर देता है, ऐसी ज़बरदस्त ऑफरें देता है तो आपको नादर भोज गोड फार्म देता है। मेरे अपने बाकायदा ज़ाती जानवर होते हैं, मेरी अपनी ब्रीड है जिसकी वजह से मैं आपको इतने रेस्पॉन्स देता हूँ और ऐसी माशाल्लाह खूबसूरत ऑफरें देता हूँ, ऐसी नायाब ब्रीड की। मेरे दोस्तों, आप मंडी पे चले जाओ तो मैं आपको हकीकतन कह रहा हूँ, आप मंडी पे चले जाओ ऐसी बकरियाँ वहाँ पे आपको यानी कि 60-70 हज़ार में मिलेगी। 32,000 में आज खरीदारी करें मेरे दोस्तों। आप फार्म स्टार्ट करें, अपनी गुर्बत को दूर करें। आप भेड़ बकरियां पाले, अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नत नबवी है। इसको रखना भी सुन्नत है, इसको पालना भी सुन्नत है, इसका बिजनेस करना भी सुन्नत है, इसकी केयर करना भी सुन्नत है। इंशाल्लाह जितने आप इनके ऊपर मेहनत करोगे इंशाल्लाह आपकी मेहनत रहेगा नहीं जाएगी मेरे दोस्तों। मैं इनके हवाले दिखाऊंगा, पाँव से लेकर सर की चोटी तक एक गोट्स दिखाऊंगा। प्राइस मैंने बताई है कि 32,000 के हिसाब से टोटल 61 है, यानी 61 अल्हम्दुलिल्लाह। और 60 अदद बकरियाँ है। 1 जो है ब्रीडर है वो ये आपके सामने खड़ा हुआ है। इसकी छाती भी देखें और इसकी जान ब्रीडर की तरफ घुमाए यार, यह ब्रीडर दिखाए दोस्तों को। ये ब्रीडर खड़ा हुआ है आपके सामने, ये देखिएगा, चलाए आगे जुबैर।
और इन बकरियों का लाइव में वजन 70, 80, 100, 120 केजी तक लाइव में वजन है। प्रेग्नेंट बकरियां अल्हम्दुलिल्लाह आप अगर यहाँ से यानी कि खरीदारी करके आगे दूसरे शहरों में सेल भी करना चाहें तो तब भी आप खुल्लम खुला ये 50, 60, 65 हज़ार की बकरी खुल्लम खुला बेच सकते हैं। ये मेरी अपनी ज़ाती ब्रीड है जिसकी वजह से मैं आपको इतने रेस्पॉन्स देता हूँ और आपकी सोच से रेट आपको काम देता हूँ। और ये आपके सामने अल्हम्दुलिल्लाह VIP और बकरियों की हाइट लेंथ चेक करें, वजबर बकरियाँ और फुल साइज में दांत चेक करें, सारी की सारी 4 दांत में मैं आपको एक एक करके दिखा देता हूँ। 4 दांत और ये देखिएगा बाकमाल लाजवाब अल्हम्दुलिल्लाह ये देख सकते हैं। और फेस झालर आंखें देखिए माशाल्लाह और ये देखिए दांत पत्थर है दांत इनकी 4 दांत में एक चूहा किसी ने अल्हम्दुलिल्लाह अक्सर ने दिया हुआ है। और कुछ बकरियां बीच में ऐसी हैं और जो पहला चूहा में 4 से 5 बकरियां तो बाकायदा मैं इनके हवाले दिखाता हूँ। आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे साथ जुड़ के रहिएगा। नादर बोजकर फार्म ना पहले आपको मायूस किया ना आप करेंगे। रेट आपकी सोच से कम, जानवर आपकी सोच से अच्छे और बाला तार होंगे इंशाल्लाह। और अब एक एक के मैं आपको हवान है और एक एक बकरी करके दिखाता हूँ। ये बकरियां देखिए, इसके बाद मैं आपको इसी वीडियो में एक दूसरा जबरदस्त लाट दिखाता हूँ आप दोस्तों को। और उनकी प्राइस भी इंतहाई मुनासिब होगी। और वो छोटा लाट है, ये इतने बड़ा लाट नहीं है, वो 25 से 30 जानवर है इंशाल्लाह, वो भी मैं आप दोस्तों को इसी वीडियो में दिखाने लगा हूँ। और ये देखिएगा, आने दे यार मेहरान। और ये देखिए माशाल्लाह वेट वजन प्रेग्नेंट माशाल्लाह वाने वगैरह आप चेक कर सकते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। पाँव से लेकर सर की चोटी तक ऐब निकल से पाग आगे करें आप। ये पहला सुआ है माशाल्लाह, कोई कांज नहीं है, कोई शी मेल नहीं है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये इसका माशाल्लाह पीछे की तरफ से प्रेग्नेंट की यही निशानी होगी कि पीछे की तरफ से कुआ होगी। ये मेरा डेरा है और ये मेरा फार्म है अल्हम्दुलिल्लाह। ये मेरा गुलाबी ब्रीड खड़ी हुई है, वहाँ पे मुंदरी शिप्स खड़ी हुई है। फार्म भरा पड़ा है जारू से अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजल व करम से। ये वहद गोड फार्म है। जुबैर बकरा आगे दिखाएं थोड़ा दोस्तों को। जुबैर भाई ये इसकी कितना काद कितना है इसका बकरे का? इसका कद आपके बराबर है? ये हमारे बराबर है, 4.5 फुट का होगा माशाल्लाह। और ये तकरीबन कुछ 40 से 47 की हाइट है इस ब्रीडर की। और ये देखिएगा बाकमाल लाजवाब जानवर यके बादी करे करके आप दोस्तों को इंशाल्लाह मैं चला फिरा के मजीद दिखाता हूँ। कोई बूढ़ी नहीं है, हर तरह हर ऐब से पाक है, कन्फर्म 100% प्रेग्नेंट बकरियाँ हैं। आप बिलाशक डॉक्टर को लेकर आए इंशाल्लाह, हम बलोच लोग हैं और जो बात की जाती है वो एक बात होती है इंशाल्लाह। तो मेरे प्यारे दोस्तों आप जल्द विजिट करें मेरे फार्म पर। जो दोस्त भी आना चाहता है, सफ़र से फ़ायदा उठाना चाहता है तो जल्द नादर भोजपुर फार्म का विजिट करें मेरे दोस्तों। ज़बरदस्त ऑफर है। आप 10 दिन या 12 दिन 15 दिन बाद रब्ता करते हो यार नादर भाई वो लाट पड़ा हुआ है, ये तो सेल हो जाते हैं मेरे दोस्तों। आप जल्द जितने हो सके आप जल्द आओगे इंशाल्लाह, इस सफ़र से फ़ायदा उठाओगे और अच्छा मौका पाओगे मेरे दोस्तों। ये देखिएगा बाकमाल लाजवाब और एक से बढ़कर एक अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखिएगा जुबैर छोड़ दे बकरे को। अब ये देखिए सारी प्रेग्नेंट है, किसी को तंग नहीं करेगा खामखा में। जो बकरियां क्रास होती है उन्हें क्रास करते हैं, वैसे ये अभी तो सारी बकरियां प्रेग्नेंट है इंशाल्लाह। ये देखिए सारी की सारी अल्हम्दुलिल्लाह प्रेग्नेंट गब्बन तैयार बकरियां और VIP ब्रीडर भी साथ है। ये पहला लाट है, दूसरा लाट आपको मैं दिखाता हूँ। वीडियो लाइक शेयर फॉलो करते जाए मेरे दोस्तों, मेरे साथ जुड़ के रहिएगा। कमेंट में आप दोस्त अपनी राय दें कि मेरा फार्म मेरा सेटअप आप दोस्तों को, हमारे जानवर आज की हमारी ऑफर आपको कैसी लगी हमारी वीडियो, ये आप दोस्तों ने कमेंट में अपनी राय जरूर देनी है। तो आए देखिए अल्हम्दुलिल्लाह पाट है बकरियाँ, तो इंशाल्लाह मजा आएगा आप दोस्तों को। दूसरा आप लाट देखिएगा मेरे दोस्तों। ये अपने जाती जानवर दिखाते हैं, अपने फार्म से दिखाते हैं, ना आपको इधर उधर घुमाएंगे ना फिराएंगे। और मेरा भाई जो शोबाज अल्हम्दुलिल्लाह कुछ दिन पहले भी मैं अल्हम्दुलिल्लाह वीडियो अपलोड कर चुका हूँ शोबाज भाई की, तो इससे पूछते हैं तो आज जो हमने प्राइस दी है कैसी ऑफर दी है, ये शोबाज भाई भी आपको अल्हम्दुलिल्लाह गाइड करेंगे। अस्सलाम वालेकुम शोबाज भाई। हाँ शोबाज भाई आज जी दोस्तों को ऑफर हमने दी है वो कैसी है? भैया ऑफर तो बहुत जबरदस्त है जी। हर भाई वास्ते जरा आवन चाहती वो में समझो खुश नसीब बंदा हो जी, फायदा उठाएगा पहले उसी ना वो खुश नसीब बंदा है। जो पहले या बाद में वो हमारे सब फैन है। भाईजान 32,000 रुपया कहीं जानवर दा रेट नाडे सन लाट दा जी। जितना वन गिनजो 35, 40, 42,000 रुपया हर लाट दा रेट होंगे भाईजान जी। और इंजा बकरा नौजवान कहीं किने कोई ना कहीं दे दांद कोई नहीं होंगे, कहीं किवें कोई गभान कोई नहीं हो, सारा झूठ होंगे जी। इतना जेरा बंदा उसी जिम्मेवारी दा जानवर घेनवे थी मंडी शंडी तसा नहीं घुमावना उन्हें जी। अगर साजा बकरा खाली हो ना परला साग वापसी कर देवे जी जी। ये चीज दी सा जिम्मेवारी देसो जी। जैसे कि शबाब भाई आपको मैसेज दे रहा है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास गारंटी शुदा चीज़ें होती हैं
कोई धोखा फ्रॉड वाला हमारा काम नहीं होता। जैसे कि लोग आपको वर्गलाते हैं, यानी कि बुलाते हैं, तो फिर आगे वहाँ पे आप जाते हो तो कहते हैं यार वो हमारे जानवर सेल हो गए या आयु। ये वीडियो आपके पास मौजूद है, इंशाल्लाह आप आएँ। हम ख़ानदानी लोग हैं, ज़िम्मेदारा गोट फार्म है। इंशाल्लाह जो बात की जा रही है वो आग सच में मबनी समझे इंशाल्लाह। तो ये ब्रीडर दांतों में दांत दिखाएं इसके, शुभात भी चेक करें दोस्तों को, ये देखिएगा माशाल्लाह। बकरियों के दांत चेक करें, जुबैर भाई खोल रहे हैं शुभात भाई, और ये देखिएगा माशाल्लाह। 4 दांत और ये चेक करें माशाल्लाह, पत्थर की तरह दांत है और नई नौजवान यांग माशाल्लाह, एक से बढ़कर एक। ये देखिएगा और ये देखिए माशाल्लाह बाकमाल लाजवाब साफ सुथरे जानवर, हर तरह हर एक से पाक है मेरे दोस्तों। और ये देखे माशाल्लाह दांत चेक करें, ये देखिएगा ओरिजिनल खट्टा कलर में माशाल्लाह, वीआईपी बकरियां। बकरा कहीं बंदे की कोई ना हो, ऐसे कलर वाला लोगों के पास होंगी तो डिमांड करेंगे, यानी कि 70-80 लाख। ये वैध फार्म है इंशाल्लाह। आपको 10-15, 10-20 चाहिए, जितने चाहिए वो भी मिलेंगी, रेट थोड़ा डिफरेंस होगा। पूरा लाट चाहिए तो यही मैंने जो आपको ऑफर दी है बमा ब्रीडर, जिस दोस्त को ये 61 ब्रीड चाहिए तो अल्हम्दुलिल्लाह बकरियां चाहिए, पूरा लाट सिर्फ 32,000 के हिसाब से आज दांग ऑफर नादर भोजकोट फार्म की तरफ से। जो दोस्त इस ऑफर से फ़ायदा उठाना चाहता है जल्द नादर भोजकोट फार्म का विजिट करें। ये देखिएगा माशाल्लाह। आए दूसरा लाट आप देखें माशाल्लाह, मैं आपको वो चेक करा देता हूँ। और दूसरा ये लाट आप चेक करें माशाल्लाह, पट टाइप बकरियां माशाल्लाह, पहला सुबह में सारी क्रॉस हुई है। मैंने क्या हवाने चेक करा देता हूँ मेरे दोस्तों। ये टोटली 28 है, 28 में से 2 अदद बकरे हैं और 26 जो है वो फीमेल है। सारी गब्बन क्रॉस हो चुकी है इंशाल्लाह। तो मैं इनके हवाने वगैरह आपको चेक करा देता हूँ। इनकी उम्र मेरे दोस्तों 13-14 महीने, 2 दांत है अक्सर बकरियां, तो हवाने वगैरह आपको चेक करा देते हैं, दांत भी चेक करा देते हैं मेरे दोस्तों। ये देखिएगा पीछे की तरफ से इनके हवाने वगैरह आप चेक करें, महीना 1.5, 2 महीने की, यानी कि नई क्रॉस हुई है। गब्बन है इंशाल्लाह, सारी की सारी फिल वक्त ये क्रॉस हो चुकी है। 2 इसमें ब्रीडर हैं, 26 फीमेल हैं और हर तरह हर ऐब से पाक है, ना कोई कांज है, ना कोई शीमेल है, ना कोई खुसरी है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से नादर भोजकोट फार्म पे आपको तंदुरुस्त सेहतमंद जानवर मिलेंगे और एक्टिव मिलेंगे। मेरे फार्म पे अल्हम्दुलिल्लाह के फजल करम से पूरे पाकिस्तान से दोस्त आते हैं और मेरे फार्म के जानवर भी पूरे पाकिस्तान में जा रहे हैं मेरे दोस्तों। जहाँ तक जा चुके हैं, जहाँ पे जा रहे हैं इंशाल्लाह, जिस दोस्त के पास जा चुके हैं और जा भी रहे हैं इंशाल्लाह, लोग हमें दुआएं कर रहे हैं, चीज़ ओरिजिनल देते हैं और अच्छी चीज़ देते हैं, ऐब नुको से पाक चीज़ देते हैं मेरे दोस्तों। ये टोटली 28 है। ये जिस दोस्त को पूरा लाट चाहिए, बमा ब्रीडर जिस दोस्त को ये पूरा सेट चाहिए, यानी कि 28 टोटली है, 28 का सेट जो दोस्त खरीदारी करना चाहता है तो इनकी डिमांड, उम्र 13-14 महीने, अक्सर 2 दांत में है। और दांत दिखाएं यार, दांत दिखाएं, 1-2 के दोस्तों को दांत भी चेक करा देते हैं। तो इनकी डिमांड सिर्फ 22,500 के हिसाब से, 22,500। ये देख रहे हैं 2 दांत में माशाल्लाह, और भी दिखे। और ये देखिए कि इसकी चड्डी वगैरह आप देखें माशाल्लाह, और ये देखें माशाल्लाह, ये अभी 2 दांत, ये चेक करें मेरे दोस्तों, ये देखिए माशाल्लाह 2 दांत, नहीं 2 दांत, और ये चलाएं, सारों को चलाएं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जिस दोस्त को ये पूरा सेट चाहिए, 2 अदद बकरे और साल वाली, साल से ऊपर वाली ये बकरियां, जिस दोस्त को ये पूरा सेट मक्खी चीनी खट्टा कलर वाली बकरियां चाहिए, 26 फीमेल 2 मेल है, तो इनकी डिमांड मैंने प्राइस बताई है सिर्फ 22,500। अगर लाइव में वजन की बात की जाए 40 से 45 केजी इनका लाइव में वजन है माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत है, लाजवाब। तो मैं उम्मीद रखता हूँ कि आज की मेरी वीडियो, मेरे जानवर आप दोस्तों को हमारी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो जानवर पसंद है, लाइक शेयर फॉलो सब्सक्राइब ज़रूर करें, जोड़ के रहें नादर भोजकोट फार्म के साथ, तो इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। न पहले मायूस क्या ना आप करेंगे मेरे दोस्तों। तो फिल वक्त मैं आप दोस्तों से इजाज़त चाहता हूँ। तो आप दोस्तों ने कमेंट में इज़हार ख्याल ज़रूर देना है कि आज की मेरी वीडियो, मेरे जानवर, हमारा सेटअप, हमारा शौक, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, ये आप दोस्तों ने कमेंट में राय जरूर देना। जरूर किया करो वीडियो दे उत्ते इतना मेहनत दे बावजूद तू लाइक शेयर तो तोरा हक बन दे। एक लाइक शेयर नाल तोरे पैसे नहीं पे लगदे, पैसे हुए उन्हें जरा पैकेज दे तुझा भार गिंदे वे जी। ऊ तो बात तुझा लाइक शेयर दा कोई सवाब थी ना, गुनाह नहीं थी ना जी। शुक्रिया, मेहरबानी करके लाइक शेयर वीडियो को जरूर किया करो जी। शहबाज भाई, जैसे आपको अल्हम्दुलिल्लाह मैसेज दिए और तो बाकायदा आपको हमारी वीडियो, हमारे जानवर अच्छे लगे होंगे। फिल वक्त मैं आप दोस्त से इजाज़त चाहता हूँ, तो मिलता हूँ नेक्स्ट अगली वीडियो में। इस वक्त दीजिए इजाज़त, अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिए। ओके, अल्लाह हाफिज़। नादर भोजकोट फार्म।